हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल विद अनदर वीडियो। मेरा नाम है सलमान और आप देख रहे हैं सलमान अख्तर पैरट ब्रीडर। तो पिछली वीडियो में जो हमने बात की थी वो ये थी कि जो फीमेल मीटिंग के कितने दिन बाद एग ले करती है और उसका जो प्लेग जो है वो कितने दिन में कम्प्लीट हो जाता है। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि पेयर जो है वो ब्रीडिंग के लिए रेडी है कि नहीं रेडी है, फीमेल एग ले करने वाली है कि नहीं, या उसने एग ले कर दिया है। ये सारी बातें हम कैसे पता करें। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करें। तो ये आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो ब्रीड करने के लिए मेल फीमेल का दोनों को ब्रीड के लिए रेडी होना चाहिए। तो इसके रेडी होने कैसे पता चलेगा? फीमेल की जो नाक होगी, जो नोज होगी वो ब्राउन होगी और जब जितने ज़्यादा वो ब्रीड के लिए रेडी होते जाएंगे वो डार्क ब्राउन होती चली जाएगी। तो आप देख सकते हैं मैंने कुछ फीमेल की क्लिप बनाई है। तो इसमें आप ये देख सकते हैं सबकी बेस ब्राउनी है, किसी की लाइट है किसी की डार्क है, तो ब्रीड के लिए रेडी हो रहे हैं। और उसी तरीके से मेल के लिए भी, मेल को भी ब्रीड के रेडी होने के लिए कैसे पता करेंगे? तो उसकी जो नाक होगी वो ब्लू होती जाएगी, धीरे धीरे करके डार्क ब्लू होती जाएगी, मतलब एकदम ब्लू हो जाएगी और फिर वो मेल जो है ब्रीड के लिए रेडी हो जाएगा। और अगर जैसे आप पाइड का मेल लेते हैं तो पाइड का मेल की जो नोज रहेगी तो वो पर्पल टाइप में हो जाएगी, हल्की मतलब लाइट पर्पल रहेगी, ज़्यादा डार्क नहीं होगी, पर्पल हो जाएगी। पर इसमें मैंने सिर्फ पाइड का नहीं बनाया, सिर्फ ऐसे नॉर्मल मेल का बना लिया है। और जब फीमेल ब्रीड के लिए रेडी हो जाती है तो अपना ज़्यादातर टाइम वो मटकी में रहने लगती है। और जब उसकी मीटिंग हो जाती है, उसको एग ले करना होता है, तो वो रात में ही मटकी के अंदर ही रहती है और उसकी वन जो है वो फूलना स्टार्ट हो जाती है। जैसा कि आप ये फ़ोटो में देख सकते हैं कि उसकी वन जो है फूली हुई है। तो जब फीमेल को एग ले करना होता है तो वो उसकी वन फूलने लगती है और वो ज़्यादातर टाइम अपना मटकी में देती है और रात में मटकी में देती है। तो हम लोग को ज़्यादा डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए। तो ये बहुत से भाई ऐसे होते हैं जो नए नए खरीद के लेकर के आते हैं तो मटकियाँ खोल के चेक करते हैं। उससे आप मटकी खोलोगे तो पूरा पेयर डिस्टर्ब हो जाएगा। तो जब पेयर डिस्टर्ब हो जाएगा तो आपकी ब्रीड जो है वो ख़राब हो जाएगी। तो आप फ्रेंड से पता लगाएं और उसको जैसे कि मटकी में जा रही है नहीं जा रही है, इससे आप पता करें कि फीमेल एग ले करने वाली है या नहीं। ये दो मटकी की फीमेल जो है वो बाहर निकली हुई थी तो मैंने इनका थोड़ा सा वो वीडियो कर लिया। बाकी मटकी को डिस्टर्ब करना सही नहीं है, खोलेंगे तो फिर फीमेल डिस्टर्ब हो जाएगी। तो जैसे कि अब ये कैसे पता करेंगे कि फ़ीमेल ने जो है वो एग ले कर दिया है? तो जब फीमेल की जब मीटिंग नहीं हुई होती है पेयर की, तो जब वो फीमेल उससे पहले जो पॉटी करती है तो वो छोटी छोटी पॉटी करती है। और जब उसकी वो मीटिंग हो जाती है तो उसके बाद जब वो एग ले कर देती है तो उसकी जो पॉटी होती है वो ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि वो कुछ टाइम बाद जैसे 2-3 घंटे में एक मरतबा वो मटकी से निकलती है तो उसमें वो जब पानी पे निकलती है तो उसी में वो पॉटी कर लेती है। तो इस बगैर मटकी चेक के पता करने का यही तरीका है। तो आप तो इसी तरीके से इसको पता कर सकते हैं। और जैसे मैंने आपको तीनों चीज़ तो बता दिया है तो मेरे ख्याल से तो सब कुछ समझ में आ ही गया होगा कि वो पता कैसे करें कि फ़ीमेल जो है वो एग ले करने वाली है या नहीं, या उसमें ब्रीड के लिए पेयर रेडी हो गया है कि नहीं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और फिर मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ।